जुमेरात से पीर के दौरान बेशतर सियाहती मकामात दीर, चित्राल, सवात, वादी नीलम, मरी, गिलियात, नारान, कागान, गिलगित, स्कर्दू और गिरदोनवा में मतला जज़वी बरआलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर गर्द चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि जुम्मे के रोज़ बेशतर सियाहती मकामात पर मतला जज़वी बरआलूद रहने की तवक्को है। ज़ियारत में जुमेरात से पीर के दौरान मौसम खुश्क और गर्म रहने की तवक्को है।